जय जगन्नाथ मु अम्लान नायक बंगोपसागर सृष्टि होगा लघुचाप को लेकिन बर्तमान जहाँ कि आपण मैंने अपडेट पाऊे कि आसंता 2 दिन मध्य लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होगापी जाऊँगी किंतु एबे भी जहाँ कि एनालिसिस करूली वेदर फोरकास्टर विभिन्न मॉडल मानकर रिपोर्ट को लेकिन कि आसंता 2 दिन सुधा नुहे आसंता 24 घंटा मध्य ताने आसंता काली मध्य एक लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होगापी जाऊँगी जहाँकि आज सृष्टि होबार थिला किंतु आंटी साइक्लोनिक सर्कुलेशन वर्तमान सुधा क्रिएट होगी अच्छी उत्तर पश्चिम बंगोपसागर में ताहा आसंता 2 दिन नुहे आउ थे मुझे आसंता काली सुधा ताहा एक लो प्रेशर एरिया बा एक लघुचाप क्षेत्र में परिणत होबार संभावना अच्छी जार प्रभाव में गतकाली ठारू वर्षा प्रबल मात्रा आरंभ हो सारी गतकाली सकाळे मु आपण मानक वीडियो कही कि संध्या सुधा प्रबल वर्षा हेबो देखिया आपण मैंने पाइथिबे कि कटक भुवनेश्वर ए सब एरिया मानक रास्ता उपरे पाखापाखि 5 फुट उच्चर पानी चलुला ताने रास्ता उपरे पानी लहड़ी मारुला एते मात्रा वर्षा होता अल्प किछि समय मध्य 77 मिलीमीटर ऊर्ध्व वर्षा होता आउ वेदर फोरकास्ट डिपार्टमेंट तरफ आसंता 24 घंटा मध्य 16 जिला मानक हेवी टू भेरी हेवी रेनफॉल प्रबल अति प्रबल मात्रा वर्षा होबार संभावना अच्छी तो कौ जिला मानक केते प्रबल वर्षा हो कौ जिला मानक एक्सट्रीमली हेवी रेनफॉल बा अत्यंत प्रबल वर्षा होबार संभावना अच्छी वाटर लगिंग बा जलबंदी परिस्थिति सृष्टि होबार संभावना अच्छी ए सबको जानिबा निश्चित भिडियो को शेष पर्यंत देखंतु नुआ करी चैनल को आसिले चैनल को सब्सक्राइब करके पाखरे आसुवा घंटी दबाई ऑल कर दियंतु पर्टिकुलरली आपण मानक जिला मानक आपण मानक एरिया मानक आगो को संभावना थी वर्षा बन्या बात्या लघुचापर सब फास्ट और लेटेस्ट अपडेट आपण मानक पाखरे पहुंच जिवो सेमिति भल पाइबा जारी रखिबे भिडियो को समस्त गोटे गोटे लाइक एबे ही कर देबे देरी न करी आरंभ करिबा कोन एबे बे जहा कि लेटेस्ट अपडेट आसुची हम इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट तरफ आउ स्काईमेट वेदर अपडेट तरफ कि आसंता 24 घंटा मध्य ता माने आसंता काली अपराह्न मध्य एक लो प्रेशर एरिया बा एक लघुचाप क्षेत्र सृष्टि हो उत्तर पश्चिम बंगोपसागर में गतकाली मुझे कि आंटी साइक्लोनिक सर्कुलेशन बा एक घूर्णिबलय सृष्टि होती जहाँकि आज सुधा लघुचाप परिणत होबार थिला मैक्सिमम वेदर फोरकास्ट मॉडल से कही किंतु बर्तमान सबूक वेदर फोरकास्ट मॉडल कहते कि आसंता 2 दिन मध्य लघुचाप क्षेत्र सृष्टि हो किंतु सेमिति नुहे आसंता 24 घंटा मध्य माने गोटे दिन मध्य आसंता काली सुधा एक लघुचाप क्षेत्र सृष्टि हो जार प्रभाव अलरेडी देखा मिलला गतकाली पाखर वर्षा आरंभ हो भल वर्षा हे प्रबल अति प्रबल वर्षा हे सेम से आपण मैंने न्यूज मानक देखा पाई कटक भुवनेश्वर ट्विन सिटी अल्प किसी समय 77 मिलीमीटर पर्यंत वर्षा होता आ वर्षार परिमाण एत मात्रा थिला कि बहु मात्रा पंप सेट लगा होता ये कि जलबंदी परिस्थिति सृष्टि न हो वाटर लगिंग न हो से बहुत मात्रा पंप सेट लगा होता किंतु किसी भी काम देला नहीं रास्ता पर पाखापाखि 3 फुट 4 फुट कौ एरिया मानक 5 फुट उच्चरे पानी चलुला माने रास्ता उपर लहड़ी मारुला पानी एत जोर वर्षा होता कटक में पाखापाखि 37 मिलीमीटर वर्षा होता एयरपोर्ट एरिया पाखापाखि 75 मिलीमीटर वर्षा होता आ भुवनेश्वर मेन सिटी उपर पाखापाखि 77 मिलीमीटर वर्षा होता जो कि अल्प किसी समय वाटर लगिंग परिस्थिति सृष्टि होता सेमिति आज भी अधिकांश जिला मानक प्रबल अति प्रबल वर्षा हो जो कि 16 जिला मानक कड़ा सतर्क सूचना जारी कर पूर्व जमी कहती कि यही जो लघुचाप क्षेत्र सृष्टि हो ताहा अधिक इंटेंसिफाई हम अधिक घनीभूत हम जहाँकि वेलमार्क लो प्रेशर बा एक स्पष्टदर्शी लघुचाप किंबा एक डिप्रेशन बा अवपात रूप नहीं पारे वर्षा आसंता 5 ରୁ 6 दिन पर्यंत लगिक रही निश्चित रुहतु आ वर्षार परिमाण आसंता 2 दिन पर आहरी अधिक वृद्धि पाइब जो जो जिला मानक कड़ा सतर्क सूचना जारी कर प्रबल अति प्रबल वर्षा से सब जिला गुड़िक है मयूरभंज बालेश्वर भद्रक जाजपुर केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर कटक खोर्धा पुरी नयागढ़ गजपति गंजाम ता सहित अनुगुल ढेंकानाल कोरापुट मालकानगिरी नवरंगपुर ए सब जिला मानक प्रबल अति प्रबल मात्रा वर्षा हो पारे किंतु जो जो जिला मानक एक्सट्रीमली हेवी रेनफॉल बा अत्यंत प्रबल वर्षा होबार संभावना अच्छी यथेष्ट अधिक अच्छी जमी गतकाली ट्विन सिटी होता सेमती जो जो जिला मानक वर्षा परिस्थिति सृष्टि हो पारे से सब जिला गुड़िक है केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर कटक खोर्धा पुरी ए सब जिला मानक अत्यंत प्रबल बा एक्सट्रीमली हेवी रेनफॉल होबार यथेष्ट अधिक संभावना अच्छी से आपण मैंने निहाती अलर्ट रुहतु कारण एमती जदि एक्सट्रीमली हेवी रेनफॉल गोटे 2 दिन भाया लगिक रहे ताहले निहाती मात्रा वाटर लगिंग बा जलबंदी परिस्थिति सृष्टि हो पारे आ जदि कोरापुट मालकानगिरी नवरंगपुर किंबा मयूरभंज सुंदरगढ़ केन्दुझर ए सब जिला मानक वर्षार परिमाण अधिक रहिला ताहले लैंडस्लाइड बा भूस्खलन होबार यथेष्ट अधिक संभावना अच्छी से पहाड़िया अंचल रोते निहाती सतर्क सचेतन रहिबे ता छड़ा तलिया अंचल मानक आगामी 2 ରୁ 3 दिन पर्यंत यदि वर्षा कंटिन्यूअसली लगिक रहिला ताहले फ्लैश फ्लड बा हठात बन्या परिस्थितिर संभावना अच्छी किंतु अधिक मात्रा नहीं जदि वर्षा कंटिन्यूअसली हेवी टू भेरी हेवी रेनफॉल बा प्रबल अति प्रबल मात्रा रागिक रहिला कंटिन्यूअसली ताहले हठात बन्या किंबा फ्लैश फ्लड सिचुएशन क्रिएट हो पारे किंतु वर्तमान सुधा किसी अपडेट नहीं किंतु आपण माने निहाती अलर्ट होगी थांतु आ स्पेशली गतकाली भाया आज भी कटक भुवनेश्वर सेमिति मात्रा वर्षा हो पारे किसी जिला मानक हल्का झिपिझिपि वर्षा होउछि किसी जिला मानक पाग कोहला करिछि
ଆପଣମାନଙ୍କ ଏରିଆ ମାନଙ୍କରେ ବର୍ତ୍ତମାନ ପାଣିପାଗର ସୂଚନା କ'ଣ ଅଛି, ବର୍ଷା ହେଲାଣି କି ନାହିଁ, ଯଦି ହେଉଛି କେତେ ପ୍ରବଳ ବର୍ଷା ହେଉଛି ନିହାତି ଗୋଟେ କମେଣ୍ଟରେ ଲେଖନ୍ତୁ। ଲଘୁଚାପ ପ୍ରଭାବରେ ଆଉ କେଉଁ ଜିଲ୍ଲା ମାନଙ୍କରେ କେତେ ପ୍ରବଳ ବର୍ଷା ଆଗକୁ ବଢ଼ିବାର ସମ୍ଭାବନା ଅଛି, ଯାହା ବି କିଛି ଲେଟେଷ୍ଟ ଅପଡେଟ୍ ଆସିବ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଅପଲୋଡ୍ କରିଦେବେ, ଆପଣମାନଙ୍କ ପାଖରେ ପହଞ୍ଚିଯିବ। ଭିଡ଼ିଓ ଭଲ ଲାଗିଥିଲେ ସମସ୍ତଙ୍କ ପାଖକୁ ସେୟାର କରନ୍ତୁ, ସମସ୍ତଙ୍କୁ ନିଶ୍ଚିତ ସଚେତନ କରିବା ସହିତ ଭିଡ଼ିଓଟିକୁ ଛୋଟିଆ ଲାଇକ୍ଟେ ଦେବା ପାଇଁ ଭୁଲିବେନି। ଶେଷ ଯାଏଁ ଭିଡ଼ିଓଟିକୁ ଦେଖିବା ପାଇଁ ଆପଣ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ପୁଣି ଥରେ ହୃଦୟରୁ ବହୁତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ। ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ, ବନ୍ଦେ ମାତରମ୍।